खांसी जुकाम में गलती से ये चीजें मत खाइए वरना ठीक होने में टाइम लग सकता है। खांसी और जुकाम के दौरान सबसे पहले ठंडी और तेल वाली चीजें बिल्कुल ना खाएं, जैसे कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम और तेल में तली हुई चीजें। दूध भी कुछ लोगों में बलगम बढ़ा सकता है, तो खांसी ज्यादा हो तो उससे दूर रहें। इस टाइम पर गर्म पानी, तुलसी, अदरक वाली चाय और हल्के गर्म सूप बेस्ट रहते हैं। विटामिन सी वाली चीजें खाएं, जैसे नींबू, ऑरेंज, आंवला इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है। और सबसे जरूरी है रेस्ट और हाइड्रेशन मेंटेन करें। और ये टिप्स आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे भी जल्दी ठीक हो सके। और हेल्थ से जुड़ी और सारी बातें जानने के लिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।